السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسلوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. محترم حضرات، آج جمعہ ہے اور سوال جواب کے نصاب آگے آ رہے ہیں. چندہ تھوڑے مانگ رہے ہیں، چندہ مانگ رہے ہیں، پیچھے جانا. سوالات کافی اہم، کوشش کریں گے کہ نپٹائیں ان کو. اگر نہیں نپٹے گا تو زندگی رہی تو اگلے جمعہ کو جواب دیں گے. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ مولانا صاحب، نکاح میں گواہ شرط ہے، طلاق میں کیوں نہیں ہے؟ جب نکاح ہوتا ہے تو دو گواہ ہونا لازم ہے. طلاق اگر وہ تنہائی میں اپنے طور پر بغیر بیوی کے سامنے کسی بھی حالت میں دے تو طلاق واقع ہو جاتی ہے، تو طلاق میں گواہ کی کیوں نہیں شرط؟ دیکھیں، اگر طلاق میں گواہ شرط نہیں ہے، مثال کے طور پر ایک شوہر کہتا ہے کہ میں نے طلاق دیا، بیوی کہتی ہے کوئی گواہ نہیں ہے. وہ جب کہے گی کوئی گواہ نہیں ہے، اس وقت جو موجود ہیں کہے گا اچھا آپ گواہ نہیں، چلو ابھی بول دیتے ہیں. جس وقت آبجیکشن کیا جائے گا اس سے کہ گواہ موجود نہیں ہے، وہ جن لوگوں کے سامنے اس کو ریپیٹ کر دے گا وہ کیا ہو جائیں گے؟ گواہ ہو جائیں گے. لہذا گواہ کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا سوال ہے، کسی صاحب نے سوال کیا ہے کہ میں ایک گاؤں گیا تھا، وہاں ایک میت کے ہمراہ میں نے دیکھا کہ اس کی چارپائی پر قرآن رکھ کر لے جا رہے ہیں. جب میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ سنت سے ثابت ہے، اس کا کیا حکم ہے؟ سراپا جھوٹ ہے. قرآن مجید جو پڑھے ہو وہ ساتھ جا رہا ہے. وہ چارپائی پہ رکھ کر کے لے جانے سے قرآن مجید کچھ نہیں کرتا، اور نہ مالدار لوگ اسی قبرستان میں قرآن ہی رکھ دیتے ہیں. لہذا سنت سے ثابت ہونے کا کوئی سوال نہیں ہے. سنت سے ثابت ہونا تو درکنار ہے. موضوع حدیث بھی موجود نہیں ہے، صحیح حدیث کا ذکر ہی نہیں ہے. ایک سوال اور کیا گیا ہے کہ جنازے کے ساتھ کبھی کبھی کلمہ، درود، قرآن، نعت وغیرہ پڑھا جاتا ہے، یہ کیسا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی قطعی ثابت نہیں ہے اور اس کا بھی کوئی ثبوت نہیں ہے، بدعت ہے. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ ایک شخص فجر چھوٹنے کے خوف سے رات میں اپنی بیوی سے صحبت نہیں کرتا، تو کیا فجر کے بعد صحبت کرنا جائز ہے؟ دیکھیں، صحبت کرنے کا کوئی وقت متعین نہیں ہے. جس وقت آدمی چاہے صحبت کر سکتا ہے. اگر یہ فجر کے خوف سے ایسا کر رہا ہے کہ فجر کی نماز چھوٹ جائے گی اور ہم نہا نہیں پائیں گے، یہ اس کا فعل اچھا ہے، لیکن صحبت کے لیے کوئی وقت فکس نہیں ہے. اور اگر فکس کر دیتا ہے اسلام تو فطرت کے خلاف بات ہوگی. بھوک اور صحبت کا وقت فکس نہیں ہے. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ اگر قرآن پڑھتے وقت وضو ٹوٹ جائے تو کیا کرے؟ وضو ٹوٹ جائے وضو کر لے. اگر وہ یہ سمجھ رہا ہے اس سوال میں کہ صاحب وضو ٹوٹ گیا ہے، اب ہم قرآن پڑھ رہے ہیں لہذا پورا ہم جب تک ایک گھنٹہ پڑھتے رہیں گے پھر بعد میں جا کے وضو کریں گے، یا ضرورت نہیں ہے؟ نہیں. جب وضو ٹوٹ گیا تو آپ قرآن کریم بند کر دیں، بند کرنے کے بعد جا کر کے وضو کریں. اب سوال یہ ہے، جب بند کریں گے تو وضو کی حالت میں نہیں ہوں گے، بات سمجھ رہے؟ تو ایسی شکل میں جو کپڑا آپ کے پاس ہو، ٹوپی ہے، عورت ہے تو دوپٹہ ہے، اسے پکڑ کے قرآن مجید کو بند کر دے، جا کر وضو کرائے اور اس کے بعد تلاوت شروع کرے. جب دوبارہ تلاوت شروع کرے گی اس کو پھر سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے. ایک صاحب نے سوال کیا کہ میرے دوست دبئی میں رہتے ہیں، جب فون کرتا ہوں تو کہتے ہیں کہ فلاں کو سلام سنانا، یعنی وہ کہتے ہوں گے کہ اپنے کسی دوست وغیرہ سے، تو کیا میں ان کو ڈھونڈ کر سلام سناؤں؟ اگر میں بھول گیا یا دور رہنے کی وجہ سے میں نے جان بوجھ کر سلام نہیں سنایا تو کیا میں گنہگار ہوں؟ دیکھیں، اس کو سمجھ لیں دونوں باتیں. سلام کے بارے میں، جب ایک آدمی کوئی آدمی سلام کہتا ہے کہ آپ میرا فلاں کو سلام کہہ دیجیے، اور آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ میں سلام نہیں کہہ پاؤں گا، تو ان سے اسی وقت کہہ دیں کہ یاد رہے گا، ہماری سہولت ہوگی تو کہہ دیں گے، ورنہ ہم ذمہ دار نہیں ہیں. نمبر ایک، اگر آپ نے ان سے وعدہ کر لیا ہاں میں آپ کا سلام پہنچاؤں گا، آپ لازم ہے کہ آپ وعدہ پورا کریں. اگر نہیں کریں گے تو وعدہ کے خلافی کے گنہگار ہوں گے. ٹھیک ہے،
अच्छा, और यहाँ पे जो बात की गई है कि वो दूर रहते हैं, लिहाजा आप उनको मोबाइल के जरिए, टेलीफोन के जरिए भी कह सकते हैं भाई हमने फोन किया था और उन्होंने आपको सलाम कहा है, लिहाजा आप सलाम कह दें। बहरहाल सबसे बेहतर शक्ल ये है, पहली बात कि याद रहेगा तो सुना देंगे, नहीं याद रहेगा तो कोई बात नहीं है, ये सबसे बेहतरीन शक्ल है। अच्छा, जब कोई आदमी किसी को सलाम सुनाएगा, और दूसरे के जिम्मे में जवाब दे दे रहा हूँ, गलत सवाल नहीं पूछा गया है, एक आदमी किसी को सलाम कहता है कि आप मेरा सलाम कह दें, जब आपको सलाम पहुंचा तो जवाब देने का तरीका यह है कि वालेका वालेहिस्सलाम। क्या है? वालेका वालेहिस्सलाम, तुम पर भी सलामती हो और जितने सलाम भेजा है उस पर भी सलामती, क्योंकि वो बंदा अपने मुंह से आपके लिए सलामती का लफ्ज कोट कर रहा है। लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस साबित है, आपने फरमाया कि आप उसको भी जवाब दें, और किसको जवाब दें? जिसके लिए सलाम सुनाया गया उसको भी जवाब दें। एक साहब ने सवाल किया कि हमारी बीवी पर लाजिम है कि सास ससुर ननद और देवर की खिदमत करे। देखें, ये बात समझ लें, यहाँ पे जो सवाल किया गया है, उमूमन हम जवाब आपके सवाल के अल्फाज को मद्देनजर रखते हुए देते हैं। यहाँ पर लाजिम का लफ्ज इस्तेमाल किया है सवाल करने वाले ने। अगर हम ये कहते हैं कि ससुर सास की खिदमत करना लाजिम है, तो ये हमको कुरान हदीस से साबित करना पड़ेगा, ऐसा कुरान हदीस से कहीं नहीं लिखा है। आपको ये बात मैंने बताया है एक मरतबा कि चार जोड़े ऐसे हैं जिनके हुकूक शरीयत ने बयान नहीं किए हैं। नंबर एक देवरानी और जिठानी, इनके हुकूक शरीयत ने बयान नहीं किए हैं। नंबर दो ननंद और भौजाई, इनके हुकूक नहीं बयान किए हैं। नंबर तीन सौकन, इनके हुकूक नहीं बयान किए हैं। और नंबर चार जो है वो सास बहू, असल तो छोड़े दिए थे, सास बहू, इन चार के हुकूक शरीयत ने बयान नहीं किए। एक आपकी बीवी अगर खासकर सास की खिदमत करती है तो सास को शुक्रिया अदा करना चाहिए, ये बहुत नेक लड़की है जो इसको माँ के दर्जे के दे करके उसके साथ अच्छा बर्ताव कर रही है। लेकिन हमारा जो मुआशरा है, हम ये समझते हैं कि सास ये समझती है कि नहीं, ये लाजिम है कि वो हमारी खिदमत करे, और हम भी क्या करते हैं, हम क्या बोलते हैं, देखो देख माँ तू मेरी खिदमत करे नहीं करे, लेकिन मेरी अम्मी की खिदमत होनी चाहिए। ये जुमला तो सरासर गलत है। आप अपनी अम्मी की खिदमत करें, ये अपने ऊपर लाजिम करें। वो बाहर की लड़की के जिम्मे नहीं है कि वो आपकी अम्मी की खिदमत करे, आप पर लाजिम है कि आप अपने अम्मी की खिदमत करें। अगर वो कर रही है तो आप उसका शुक्रिया अदा करें। लेकिन जो सवाल किया गया है, लाजिम कतई लाजिम नहीं है। एक साहब ने सवाल किया है, इसको बहुत गौर से सुने, ये बड़ा जो है वो आवाम में बहुत ही गलत मशहूर सवाल है। ये सवाल किया गया है कि रमजान में ईशा की नमाज छूट गई तो तरावी जमात से अदा कर सकते हैं या नहीं? देखिए, तरावी अलग मैटर है, फर्ज अलग मैटर है। फर्ज आपकी छूट गई और तरावी वहां पहुंचे, मस्जिद में तरावी हो रही है, आप तरावी में शामिल हो, पहले अपनी फर्ज अदा करना है। फर्ज अदा करने के बाद अब उसके बाद वो वितर पढ़ेगा, आप वितर पढ़ना कोई मसला नहीं। वो समझता है कि अगर हमने ईशा की फर्ज जमात से नहीं पढ़ी है तो वितर भी हम जमात से नहीं पढ़ सकते हैं, कोई इसका आपस में लिंक नहीं है। तरावी अलग मैटर है, फर्ज अलग मैटर है और वितर अलग मैटर है। हाँ, फर्ज और वितर ये दोनों एक साथ होनी चाहिए। एक आदमी ने फर्ज नहीं पढ़ा है, तरावी में शामिल हो गया, वितर शामिल हो गया, बाद में चार रकात फर्ज पढ़ा, ऐसा नहीं कर सकता है। बात समझ में आ गए? ज्यादा इसमें एकदम कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि अगर हमने फर्ज की ईशा की फर्ज नहीं पढ़ी है तो तरावी भी हम जमात से नहीं पढ़ सकते, इसका उसके कोई काल नहीं। एक साहब ने सवाल किया है कि बाज मेडिसिन पर लिखा रहता है कि इसमें एनिमल्स के ऑर्गन्स हैं, ये लिखा रहता है। देखिए, इसकी दो कैफियतें, ये मसला सब चीज के बारे में बता दे रहा हूँ, मेडिसिन ही नहीं, इसमें लिपस्टिक है, सोप है, डिफरेंट टाइप की चॉकलेट्स है, कि बहुत सी चीजें इसमें ऐसी लिखी रहती हैं। देखिए, हमारे पास जो है ना वो तीन तरीके के मुल्क हैं, या स्पेशली दो तरीके के मुल्क हैं, एक मुसलमान मुल्क है और एक जमहूरी अंदाज के मुल्क है, जैसे इंडिया है,
और अमेरिका है, यूरोप के सारे ममालिक हैं। ये ममालिक जो डेमोक्रेसी कहलाते हैं, जमहूरियत कहलाते हैं, और जिनका कोई मजहब नहीं होता, ला मजहब होते हैं, ऐसी जगह पर मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि अगर इस किस्म की उसमें बातें लिखी हुई हैं तो उसको तहकीक किए बगैर नहीं खाएं। लाजिम है कि हमको ये मालूम होना चाहिए कि ये ऑर्गन जो एनिमल्स के हैं वो किस एनिमल्स के हैं, और खासकर वो मुर्दा हैं या जिंदा हैं। अगर ये बात नहीं मालूम होती है तो उससे परहेज करना चाहिए। एक बात, यही मामला चॉकलेट और लिपस्टिक सब का है। दूसरे वो ममालिक जिन ममालिक में गवर्नमेंट ने पब्लिक से ये कह रखा है कि मैं इसकी जिम्मेदारी लेती हूँ हुकूमत कि आप इस मुल्क में हराम कोई चीज नहीं आएगी, वहां पर आपको तहकीक करने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, जापान है, सिंगापुर है, ये ऐसे ममालिक इन्होंने मुसलमानों ने क्या कर रखा है। जैसे जब सिंगापुर में एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसका नाम है मोइज। वो ऑर्गेनाइजेशन ने क्या कर रखा है कि जितने प्रोडक्ट आते हैं इस किस्म के जिसमें मुसलमान कंफ्यूज होते हैं, उनके बारे में उन्होंने एक लिस्ट, उनके पूरी लैब है, वो चेक करके एक लिस्ट जारी करते हैं कि ये आइटम में मुसलमानों को परहेज करना चाहिए। नेट पर भी देते हैं और पेपर में भी देते हैं। और एहतियात तीसरी शक्ल ये करते हैं, जापान वगैरह में भी एक कैफियत मौजूद है कि दुकान हलाल नाम पर होती है, उसका नाम ही हलाल प्रोडक्ट होता है। वहां पे गोश्त से लेकर के सारी वो चीजें जो हलाल हैं वही चीजें बिकती हैं, बकिया कोई चीजें बिकती ही नहीं है। लिहाजा ऐसे ममालिक में अगर ऐसी दुकानें हैं वहां जाकर के आदमी खरीद ले, और अगर नहीं है तो फिर एहतियात करना ही चाहिए। पूछा गया, अगर नमाज जनाजा में कई जनाजे हैं तो क्या एक साथ नमाज पढ़ी जा सकती है? हमारे यहाँ इसमें आइम्मा में थोड़ा सा इख्तलाफ है। ये तो सबके नजदीक जायज है कि पढ़ी जा सकती है, यानी बच्चा भी है, औरत भी है, मर्द भी है। एक साथ जनाजा रख दिया गया और क्या कर दिया गया, इमाम ने नमाज पढ़ा दी। आपने देखा होगा हरम में इस तरीके से नमाज एक साथ पढ़ा देते हैं, 2500 हो, इससे कोई बहस नहीं है। इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह का इसमें फतवा ये है कि बेहतर ये है कि बच्चों का जनाजा अलग कर दिया जाए और मर्द और औरत का जनाजा एक साथ पढ़ाया जा सकता है, क्योंकि हमारे यहाँ बच्चों के लिए जो दुआ है उसमें थोड़ा से मर्दों और औरतों वाली दुआ से थोड़ा से फर्क है। उस दुआ की बुनियाद पर यह कहा जाता है कि उनको अलग कर दिया जाए नाबालिग बच्चों को, और इनकी नमाज अलग अलग पढ़ाई जाए। बहरहाल अगर एक साथ भी पढ़ लेंगे तो कोई ऐसा गुनाह नहीं है। एक सवाल किया गया कि मुसलमान मुसलमान का भाई है तो क्या आदम की दूसरी औलाद नहीं है, भाई नहीं है? कुरान मजीद तो कहता है इन्नमल मोमिनून इख्वा, कि मोमिन आपस में क्या है, भाई भाई हैं। इसका एक जवाब तो इल्जामी है, भाई के तो कैसे देखते हो, तेले होते सगे होते, ये सब सही सगा भाई है। हकीकत यह है कि सब भाई है। ये ईमान की हुर्मत और ईमान के एहतराम में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मुसलमान मुसलमान का भाई है, वरना आदम के जितने बच्चे हैं वो सब आपस में क्या है, भाई भाई है। एक सामने सवाल क्या है कि हदीस में आता है कि मुसलमान वो है जो किसी मुसलमान को जबान और हाथ से तकलीफ न पहुंचाए, क्या गैर मुस्लिम को तकलीफ पहुंचा सकता है? यह हदीस में आया था ना कल परसों कि मुसलमान वो है जो मुसलमान को तकलीफ नहीं पहुंचाए। तो सवाल उन्होंने किया है कि इसका मतलब गैर मुस्लिम को तकलीफ पहुंचाना जायज है। देखिये, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो उस वक्त मुखातब थे वहां पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज मुस्लिम इस्तेमाल कर दिया। बाद हदीसें ऐसे भी हैं, ऐसी भी इसी हदीस के माने में है कि जिसमें लफ्ज मुस्लिम नहीं है। इस्लाम मुसलमान वो होता है जिससे दूसरे को तकलीफ नहीं पहुंचे, ऐसी भी हदीस मौजूद है। लिहाजा ये जो लफ्ज मुस्लिम आया है ये लाजमी नहीं है, बल्कि एक
सामने जो पब्लिक थी उनको मद्देनजर रखते हुए बात कह दी गई है, वरना किसी भी मुसलमान के जरिए मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो तकलीफ पहुंचाना जाए नहीं है। एक सवाल किया है कि एक साहब ईद की नमाज दो जगह पढ़ाते हैं, एक जगह पढ़ा लेते हैं उसके बाद दूसरी जगह पढ़ाते हैं, दोनों जगह पैसे मिलते होंगे लिहाजा वो दूसरी जगह चले जाते हैं। ये बात समझ लें, ईद की नमाज हमारे नजदीक इमाम आजम अलैहिर्रहमा के नजदीक वाजिब है। वाजिब एक आदमी नमाज पढ़ा चुका, अब अगर वो दूसरी जगह जा रहा है नमाज पढ़ाने तो वो उसकी नफिल होगी। जब वो नफिल पढ़ाएगा तो पीछे लोग वाजिब पढ़ेंगे, नफिल वाले के पीछे वाजिब की नमाज नहीं होती। जो पढ़ा रहा है उसकी नीयत क्या है? नफिल की है। मुक्तदी की नीयत क्या हो गई? वाजिब की हो गई। ऐसा तो मुमकिन है कि एक आदमी फर्ज पढ़ा रहा हो ईशा की, आप उसके पीछे नफिल करके शामिल हो जाए, ये मुमकिन है। मिसाल के तौर पर भंडवार बेस में एक आदमी ने नमाज पढ़ी, पढ़ करके वो आया, वो यहाँ देखा तो जमात खड़ी है। अगर आप मस्जिद के करीब आ गए और आपने देख लिया कि नमाज खड़ी है और आपने वितर नहीं पढ़ी है तो लाजिम है कि आप उसमें शामिल हो। ये हमेशा का फतवा समझ लें, जोहर में और ईशा में लाजिम है कि अगर एक मस्जिद में नमाज पढ़ करके आप दूसरी मस्जिद में इंटर हो गए और वहां पे जमात खड़ी है, आपको लाजिम अटेंड करना है। कौन सी नमाज? कौन सी नमाज? जोहर की और ईशा की। फजर में ऐसा नहीं कर सकते, मगरिब में ऐसा नहीं कर सकते, असर में ऐसा नहीं कर सकते। उसकी भी वजह बता देता हूँ। फजर में नहीं कर सकते क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि फजर की नमाज के बाद कोई नमाज नहीं, अब लिहाजा उस हदीस की मुखालफत हो जाएगी, ठीक है। मगरिब में नहीं कर सकते क्योंकि मगरिब में अगर तीन उधर पढ़ के आए और तीन फिर पढ़ा तो वो हो गई छह, और छह जो है वो जुक्त है, और मगरिब जो होना चाहिए ताक ऑड जिसे कहते हैं, तो दो तीन और तीन मिलकर छह हो जाएगी, लिहाजा जो असल मकसद था वो खत्म हो जाएगा, लिहाजा मगरिब में भी नहीं कर सकते हैं। असर में नहीं कर सकते हैं क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया असर की नमाज के बाद भी कोई नमाज नहीं, तो दो बची ईशा और जोहर। इसमें अगर आप नमाज पढ़कर आए हैं और मस्जिद में दाखिल हो गए हैं तो आपको नमाज पढ़ना ही पढ़ना है, आप स्मार्ट बनकर के नहीं बैठे रहिए मैं नमाज पढ़कर आया हूँ, नहीं, आपको शामिल होना ही होना है। हमने एक दो मरतबा लोगों का यह मसला बयान किया। निकाय एक बड़ा तबका जुमा के फौरन बाद निकल जाता है तो क्या किसी हदीस से साबित है? जुमा की नमाज होती है, अब ये एक फैशन बन गया है, जुमा की नमाज होते ही तकरीबन 40-50% लोग बड़ी तेजी से निकल जाते हैं और सुन्नत नहीं अदा करते हैं। वो बंदा जो सवाल किया है वो शायद ये कंफ्यूज है कि शायद ये लोग जो निकल रहे हैं इनके पास कोई हदीस है, लिहाजा उसने सवाल किया है। ये बहुत बड़ी गलती हो रही है। इमाम गजाली अलैहिर्रहमा ने लिखा है कि इस्लाम में जो चीजें सबसे पहले पहले गलत आई उसमें से ये हुआ कि सुन्नत मुअक्कदा को छोड़ने की बात, वो दोनों 700 साल 600 साल तो नहीं बात कही है। अब आज वो जुमा में खासकर बहुत ज्यादा हो गई है, लिहाजा आपके दोस्त अहबाब जो भी ऐसा कर रहे हैं आप उनको समझाने की कोशिश करें कि नमाज पढ़ें। घर के ये एक अलग बात है कि सुन्नत घरों में पढ़ना नफिल घरों में पढ़ना अफजल है, लेकिन हमारे हिंदुस्तानियों का मिजाज मस्जिद से निकलने के बाद घर पढ़ने का नहीं है, लिहाजा ना यहाँ पढ़ेंगे ना वहाँ पढ़ेंगे। ये अलग बात है अगर मैं उनको टोकूं कभी कि आप जुमा के बाद फौरन निकल गए, वो जवाब ये दे देगा हमारे मुंह पर, नहीं बोला ना हमें घर में जाकर पढ़ेंगे, ठीक है हम खामोश हो जाएंगे, लेकिन आपका दिल जानता है जो मस्जिद में नहीं पढ़ा है बाबू वो घर में नहीं बिगड़ेगा, समझे। लिहाजा इस पर अपने दोस्त अहबाब जो भी आपके मिलने वाले उनसे आपको रोके, ये गलत जो है रस्म मुसलमानों में राइज हो रही है। एक सवाल किया है किसी साहब ने कि नमाज जनाजा के साथ बाज जगहों पर एक मुसल्ला जानमाज लेकर जाते हैं जो कि उसको मैयत की जो चारपाई होती उससे लगा देते हैं और फिर उस पर इमाम साहब खड़े होते हैं, एकदम गलत है। गलत किस बारे में है? जो मैयत के कफन का पैसा दिया है, कौन दिया पैसा? आजकल तो
जो लोग बच्चे होते हैं वो लोग दे देते हैं, लड़का है लड़की जो भी करता है। लेकिन हकीकत में जो शरई लिहाज से है कि जो मरा है उसकी प्रॉपर्टी से आप कफन दफन करें, तो आपने वो जो 2 मीटर या 1 मीटर कपड़ा मुसल्ले के लिए निकाला वो शरई लिहाज से गलत है। एक गलती वो। दूसरी गलती, अल्लाह के रसूल सही कतई साबित नहीं है। ये दोनों गलतियां बैकवक्त होती हैं, लिहाजा ना उतना कपड़ा जाय किया जा सकता है। और फिर वो कपड़ा क्या होता है, वो कपड़ा उठा करके किसी फकीर को दिया जाता है। हम अपने वालिद वालदा जिनका भी कपड़ा पुराना हो जाता है, उनका इंतकाल हो जाता है, तो हम कभी इस्तेमाल नहीं करते हैं, डरते हैं। डरने से कोई फायदा नहीं है, जिस दिन लिखा है उसी दिन आना है। और अगर सोने की अंगूठी अम्मी पहने रही तो वो निकाल लेते हैं, उसको भी छोड़ देने का, उससे नहीं डरते। चांदी की अंगूठी अब्बा पहने रहे उसको निकाल लेते हैं, उनकी लुंगी उनकी बनियाइन उनका कुर्ता गरीबों में तकसीम करते हैं। अरे चांदी की अंगूठी तकसीम करो भाई, तब मजा आए। तो ये सब जो है ना जाती मफाद की बात है। एक साहब ने सवाल किया है कि क्या कब्र पर सराने और पैताने सूरह बकरा अव्वल आखिर पढ़ना कैसा है। देखिए, अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, बैहकी ने इसको नकल किया है। हदीस उतनी सही नहीं है लेकिन मौकूफ है इब्ने उमर पर। मौकूफ से मुराद ये होती है कि इब्ने उमर ये नहीं कहते हैं कि अल्लाह के रसूल से मैंने सुना। लेकिन अब्दुल्ला बिन उमर एक ऐसी शख्सियत है, देखिए 4 अब्दुल्ला बहुत अहम है। हुजूर के जमाने के 4 अब्दुल्ला की बड़ी पोजीशन है, अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन दुबैर, अब्दुल्ला बिन मसूद और अब्दुल्ला बिन उमर। ये 4 अब्दुल्ला बहुत चोटी के लोग हैं। ये अगर कोई बात कहते हैं ना तो बहुत सोच समझ करके हमको उनका जवाब देना चाहिए। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के बारे में बहुत ज्यादा पाबंद है। हत्ता कि एक मरतबा ये जब हज करने गए तो एक जगह बैठकर उन्होंने पेशाब किया। लोगों ने पूछा कि आप यहाँ क्यों उतरे, उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल जब सफर में जा रहे थे तो यहाँ बैठकर मुझे याद है उन्होंने पेशाब किया था। घर के मुझे अभी पेशाब नहीं आ रहा था लेकिन मैं अल्लाह के रसूल की उस बात को फॉलो करते हुए मैं आकर के बैठ गया। लिहाजा ये जो बात है अब्दुल्ला बिन उमर की, अगर ये बात कह रहे हैं तो मौकूफ होने के बावजूद भी इसके चांसेस हैं कि उन्होंने बगैर हुजूर से सुने हुए ये बात नहीं कही होगी। तो सूरह बकरा का अव्वल और सूरह बकरा का आखिर अब्दुल्ला बिन उमर से बहकी की रवायत से साबित है। अच्छा, अब उसमें वो क्या करते हैं, उंगली जो रखते हैं ये कतई साबित नहीं है, ये इजादे बंदा है। वो टच करके आप उनको आशीर्वाद नहीं दे। कुरान मजीद जो पढ़ा जा रहा है उसकी बरकत से जो कुछ होना है, तुम्हारे टच करने से आशीर्वाद का चक्कर नहीं चलाओ। वो धीरे धीरे टच होते होते बहुत कुछ टच हो जाएगा। लिहाजा जितना हदीस में आया है उतना करें। सराने एक आदमी खड़ा हो जाए, पैताने खड़ा हो जाए या बैठ करके जो है वो अब उस पर हाथ रखकर करते हैं, हाथ रखना हदीस से साबित नहीं है। एक साहब ने सवाल किया है कि क्या बीवी को कंधा दे सकते हैं। दूसरा सवाल क्या है, क्या उसको देख सकते हैं। बीवी को कंधा देना भी जायज है और बीवी को देखा भी जा सकता है। इमाम आजम अलैहि रहमा के नजदीक है कि जब बीवी मर जाती है तो निकाह टूट जाता है। जब निकाह टूट जाता है इस बुनियाद पर उसको छुआ नहीं जा सकता लेकिन देखने में कोई बात नहीं है। इमाम शाफी अलैहि रहमा के नजदीक छुआ भी जा सकता है, नहलाया भी जा सकता है। इमाम आजम के नजदीक छुआ नहीं जा सकता है, कंधा भी दिया जा सकता है और अगर कपड़ा बीच में हायल है तो छुआ भी जा सकता है। एक साहब ने सवाल किया है, ये एक ही साहब का सवाल है जो नमाज जनाजा और कब्र के बारे में है। लिखा है कि कब्र को बीच में कच्ची रखते हुए, गौर से सुनिएगा, ये आपके कब्रताने पूरा ही हो रहा है। कब्र को बीच में कच्ची रखते हुए अतराफ में पत्थर लगाना और सराहाने संगमरमर वगैरह पर लिख करके लगाना, क्या ऐसा करना हदीस से साबित है।
एक होता है जायज पूछना, एक होता है हदीस से साबित होना। जब बंदा हदीस से साबित होना पूछता है तो बहुत अलर्ट होकर जवाब देना पड़ता है। हदीस में इसके खिलाफ आया है, मुस्लिम शरीफ की रवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन तजसीसिल कुबूर, कब्रों को पक्का करने के बारे में आपने मना फरमाया। फिर आपने फरमाया वाइन यक्तुबा अलैहा, और उसके ऊपर लिखने से मना फरमाया। फिर आपने फरमाओ आई यबना अलैहा, और उसके ऊपर गुम्बद वगैरह या कोई तामीर करना। ये तीनों चीज से अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया है। ये जितनी खबरें आप देख रहे हैं सारी की सारी अल्लाह के रसूल के मुखालफत की अलामत है। कब्र को जिंदा करना हमारे यहाँ जायज ही नहीं है। कब्र खत्म हो जाए खत्म हो जाए, क्योंकि अगर हर आदमी कब्र लेगा तो 6x3 की कब्र होती है, 18 स्क्वायर फीट मरने के बाद भी हमारा कब्जा रहेगा है? अब 18 स्क्वायर फीट अगर हर आदमी कब्जा करता रहा तो कयामत तक नतीजा निकलेगा घर कहाँ बनाते, कब्रस्तान ही कब्रस्तान हो जाएंगे। लिहाजा अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कब्रों को जिंदा नहीं करो। और फिर दूसरी हदीस है, आपने फरमाया कि एक एक कब्र से 70-70 मुर्दे उठेंगे, और आपको बता चुका हूँ 70 से मुराद 70 ही नहीं होते हैं, ये मुहावरा है अरबी का। तो अगर एक कब्र हमेशा हमें जिंदा रखी जाएगी तो 70 कहाँ से उठेंगे, ज्यादा कब्रों को जिंदा करने की फिक्र नहीं करें। इसीलिए अल्लाह ताला क्या करता है, वो बॉडी को मिट्टी में मिला देता, जहाँ से हमें आए हैं वही जाने का है। कितना खराब लगता नहीं। एक साहब ने सवाल किया है कि आप बगैर सोहबत या बीवी से मिले हुए वलीमा सही होता है। हमारे दोस्त कह रहे हैं कि सोहबत लाजिम है। देखो तुम्हारे दोस्त कह रहे हैं शरीयत नहीं कहती, दोस्त कह रहे हैं ठीक है, शरीयत के लिहाज से वलीमा निकाह के लिए शर्त, निकाह हो गया वलीमा हो सकता है, चाहे बीवी से मिला हो और चाहे नहीं मिला हो। सोहबत होना तो दरकिनार है, मुलाकात भी जरूरी नहीं है। अच्छा वो हजरत जिन्होंने सवाल किया है उनके दोस्त को मैं जवाब देना चाहता हूँ। मिसाल के तौर पर दूसरे दिन बीवी को पीरियड है, अब एक हफ्ता तुम्हें नहीं मिल सकते तो वलीमा तो तुम्हें कार्ड छपा चुके हैं, अब क्या करते हैं, कितने वलीमा करते हैं, लंबा वलीमा चला जाएगा। लिहाजा अपनी मर्जी से शरीयत में ऐसे फतावे नहीं जारी फरमाए। जज़ाकअल्लाह। पिछले हफ्ते एक सवाल रह गया था कि हाँ ये सवाल पिछले हफ्ते वाला है कि नमाज किन वक्तों में मकरूह है, नफिल नमाज। इसको समझ लें, नमाज मकरूह होने के लिए हमारे पास 9 जगह हैं। कितनी जगह हैं? कौन सी नमाज, फर्ज नहीं नफिल, फर्ज के लिए अलग से बात करेंगे, नफिल के लिए अलग से बात कर रहे हैं। नंबर 1, जब इमाम खुतबे के लिए निकल चुका अब नफिल पढ़ना मकरूह है। खुतबा चाहे ईद का दे, खुतबा चाहे जुमा का दे, और खुतबा चाहे निकाह का दे। खुतबे के लिए अगर वो खड़ा हो गया, खुतबा से मुराद मौलाना सिराज की तकरीर नहीं है निकाह की, वो इमाम साहब जो खुतबा शुरू करते हैं जिसमें तीनों आयतों की तिलावत की जाती है, वो खुतबा अगर शुरू हो गया है और मस्जिद में कोई मौजूद है या कहीं भी मौजूद है तो नफिल की नियत नहीं कर सकता। नंबर 1। नंबर 2, फजर की नमाज के बाद से सूरज निकलने तक कोई नफिल न, हम देखे फर्ज की बात नहीं कर रहे हैं, नोट करें इसको, हम नफिल की बात कर रहे हैं। नंबर 3, जब इमाम ने तकबीर शुरू कर दी, इमाम ने अल्लाह अकबर शुरू कर दिया, आप नियत बांधे हुए हैं या नियत बांधने जा रहे हैं, बांधना तो जायज ही नहीं है। अगर कोई बंदा बांधे हुए है तो हमारे यहाँ 2 फतवा है, 4 की नियत बांधा है आपने और अभी 1 रकात भी नहीं पड़ी, पहली रकात का रुकू सज्दा भी नहीं किया है, नमाज आप तोड़ दें, फर्ज में शामिल हो जाए। और अगर 1 रकात पढ़ चुके हैं तो दूसरी कंप्लीट कर लें, सलाम फेर लें, और नमाज के बाद 2 रकात आपको और पढ़ना पड़ेगा क्योंकि 4 की नियत कर चुके थे, ठीक है। और अगर 2 की नियत थी और उधर से क्या कहते हैं खुतबा शुरू हो गया, वो सॉरी नमाज शुरू हो गई, तो अगर 1 रकात नहीं पढ़ी तो नमाज तोड़ करके शामिल हो जाए, अगर 1 पढ़िए तो दूसरी रकात क्या कर लें, कंप्लीट कर लें, ठीक है। अच्छा
फजर की सुन्नत का सबसे बड़ा मसला है। हमारे यहाँ हनाफ में ये फतवा गलत मशहूर कर दिया गया है कि इमाम नमाज पढ़ा रहा होता नहीं, आपको सुन्नत पढ़ना ही पढ़ना। हमारे यहाँ फतवा क्या है, सुन्नत पढ़े, शर्त ये है कि इमाम साहब की आवाज आपके कान तक नहीं आनी चाहिए। इमाम साहब की आवाज से मुराद नेचुरल आवाज, अगर माइक से किया है तो मोहल्ले वाले भी सुन रहे हैं। अगर वो नेचुरल तौर पर वहां से पढ़े तो वहां तक आवाज नहीं आनी चाहिए। लिहाजा जब मस्जिद तामीर करें तो इस बात का खास ख्याल रखें, कोई ऐसी जगह मस्जिद में किनारे होनी चाहिए कि सुन्नत लोग अगर पढ़ते रहे तो उसकी आवाज वहां तक नहीं आए। इसलिए कह रहा हूं कि अभी भड़वार में मस्जिद तामीर हो रही है, ठीक है। तीसरी चीज, चौथी जगह, नमाज ईदैन से पहले सुन्नत पढ़ना मकरूह है, ना ईदगाह में और ना क्या कहते हैं घर में, कहीं भी सुन्नत नहीं पढ़ी जा सकती। एक साहब ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला के जमाने में सुन्नत की नियत बांध ली। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने उनको मना किया कि तुम ये काम गलत कर रहे हो। उसने वो जवाब दिया जो आज हमारे बहुत से लोग जवाब देते हैं। वो बंदे ने क्या बोला अली से, हमें नमाज पढ़ रहे हैं, कौन डांस कर रहे हैं, नमाज पढ़ने में आप मना कर रहे हैं। उन्होंने कहा देखो, नमाज भी वही कबूल होती है जिसको रसूल अकरम का अप्रूवल होता है। ये बात अपने दिमाग में बैठा लें आप लोग, कोई चीज दुनिया की अच्छी नहीं है, अच्छी सिर्फ इस वजह से है कि हमारे रसूल ने किया है, वरना किसी चीज में अच्छाई मौजूद नहीं है, ना किसी में बुराई मौजूद है। फितरी तौर पर चीजें होती हैं, हमारे रसूल अकरम के कर देने से उसमें अच्छाई पैदा होती है, हमारे रसूल के मना कर देने से उसके अंदर क्या होती है, बुराई होती है। और चूंकि वो मना करता है ऊपर वाले के हुक्म से, इजाजत देता है ऊपर वाले के हुक्म से, लिहाजा फरमा बरदारी रब की होती है बुनियादी तौर पर रसूल अकरम के वास्ते से। लिहाजा उन्होंने जब ये कहा तो हजरत अली ने जवाब दिया कि रसूल ने नहीं पढ़ा है, लिहाजा तुम्हारा ये पढ़ना सवाब का काम नहीं हो सकता। लिहाजा ये कभी दलील नहीं दे कि इस काम के करने में नुकसान क्या है, देखने में अच्छा है, देखने में कोई काम अच्छा नहीं है, रसूल अकरम की सील चाहिए, ठीक है। अच्छा, अरफा के दिन जोहर और असर की नमाज मिलाकर पढ़ी जाती है ना। जोहर की नमाज पढ़ने के बाद कोई भी आप नफिल नहीं पढ़ सकते टिल टू असर, और असर के बाद नहीं पढ़ सकते क्योंकि असर से मगरिब तक पढ़ना मना है। लिहाजा इस तरीके से, इसी तरह मुद्दलफा में मगरिब और ईशा मिलाकर पढ़ी जाती है, लिहाजा मगरिब और ईशा के दरमियान में कोई नफिल नहीं पढ़ी जा सकती है। दूसरा, वो टाइमिंग जिसमें फर्द पढ़ना मकरूह है। अच्छा, इन टाइम में फर्द पढ़ी जा सकती है, जो अभी मैंने आपको बताया ना, इन तमाम वक्तों में फर्द नमाज पढ़ी जा सकती है। मिसाल के तौर पर एक आदमी की कल असर की नमाज छूट गई, अब उसे याद आया कब, जब वो असर की फर्द पढ़ चुका, लिहाजा असर की फर्द पढ़ लेने के बावजूद भी वो असर की फर्द आज भी पढ़ सकता है, क्योंकि ये वक़्त जो मना है ये नफिल के लिए है, फर्द के लिए नहीं है। फर्द नमाज भी जिनमें नहीं पढ़ सकते, वो औकात जिनमें फर्द पढ़ना मकरूह है, ममनू नहीं, मकरूह है। मकरूह अलग चीज है, ममनू अलग चीज है। जब आदमी को कदाए हाजत यानी पेशाब पैखाना जोर से लगा हो, ऐसी हालत में फर्द नमाज पढ़ना मकरूह है। बाद लोग देखें सोचते हैं अब कौन जाना वजू करना, भीड़ बहुत है, चलो टाल मार देंगे। नमाज में जब आप दाखिल हुए तो दिमाग टॉयलेट में, लिहाजा दिमाग को मस्जिद में रखना है, अल्लाह के साथ रखना है, लिहाजा नमाज भले छूट जाए आप पहले तारीफ हो जाए, नंबर वन। दूसरी, एक आदमी भूखा है और खाना तैयार है, ये मैं ये कह रहा हूँ कि खाना तैयार है तो हर हाल में जमात छोड़ दो, नहीं, भूख लगी है और खाना तैयार है और नमाज का वक्त हो रहा है, ऐसी हालत में जमात छोड़ी जाएगी, नमाज को डिले किया जाएगा, खाना पहले खाया जाएगा। इमाम अली पर रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी बड़ी अच्छी तशरीह फरमाई है। इमाम आजम अलैह रहमा फरमाते हैं कि अगर ये कह दिया जाता कि नहीं साहब नमाज हर हाल में पढ़ो, खाना बाद में खाओ, तो उन्होंने कहा कि नमाज पढ़ने वाले का दिल लटकता किधर, खाने में, और नमाज वो दिल से पढ़ता ही नहीं,
उन्होंने कहा अगर अल्लाह के रसूल ने ये फतवा दिया कि खाना खा लो, अब ये नमाजी है लादा, इसका दिल कहाँ लटका हुआ है नमाज में? और आपने फरमाया कि नमाज में दिल लटकना नमाज में होना है, नमाज में दिल लटकना नमाज में होना है, तो खाना खाते हुए भी नमाज में है। लेकिन अगर नमाज पढ़ लेता और खाना को करता तो खाना खाने के बावजूद नमाज में नहीं होता। बात समझ में आ गया लॉजिक? अच्छा, तीन औकात वो है कि जिसमें नमाज कोई भी सुन्नत नफिल पढ़ी नहीं जा सकती, ममनू है, मना है। एक कौन सा? सूरज निकलते वक्त, एक सूरज डूबते वक्त और एक जवाल के वक्त। ये तीन वक्त में ना नफिल पढ़ी जा सकती है, न फर्ज पढ़े जा सकते हैं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। ये पिछले हफ्ते का सवाल था। एक सवाल किया गया किन हालतों में अजान का जवाब नहीं दिया जा सकता। नंबर वन, नमाज की हालत में अजान का जवाब नहीं दिया जा सकता। नंबर दो, ऐसे प्रोग्राम हो रहे हैं मस्जिद में, तालीम हो रही है, ऐसे प्रोग्राम हो रहे हैं, दर्स हो रहा है, अजान शुरू हो गई, मौली साहब जो दर्स दे रहे हैं उनको भी और जो लोग बैठे सुन रहे हैं अजान का जवाब देना जरूरी नहीं है। समझारे बात। नंबर तीन, नापाकी के हालत में चाहे हैज हो और चाहे जनाबत हो, दोनों हालतों में अजान का जवाब नहीं दिया जाएगा। अच्छा, सोहबत करते वक्त अजान का जवाब नहीं दिया जाएगा, टॉयलेट में अजान का जवाब नहीं दिया जाएगा, खाना खाते वक्त भी अजान का जवाब नहीं दिया जाएगा। खाना खाते वक्त हम लोग समझते हैं कि खाना मुंह में रहता है ना, तो ऐसे वक्त में बगैर कुल्ली किए हुए हम अल्लाह का नाम नहीं ले सकते। ये फलसफा समझ लें, वो कुल्ली का फलसफा क्या है। या नमाज पढ़ने वाले के बाद लोग देखें, अफ्तारी के बाद, अफ्तारी कर लिया आपने, करने के बाद नमाज करने जाकर जल्दी से कुल्ली करते हैं, कुल्ली करके जाते हैं। वो कुल्ली करने का फलसफा है, सही है, करना चाहिए, लेकिन वजह गलत है। वो समझते हैं कि हमने खाया है लिहाजा आप नमाज नहीं पढ़ सकते, ऐसी बात नहीं। वो कुल्ली करने की असल वजह यह है कि नमाज की हालत में अगर दांत में कोई चीज फंसी रह गई और वो दांत, वो जबान क्या करेगी? वो जबान जब तक निकाल नहीं लेगी तब तक उसको छोड़ेगी नहीं। अब जब निकलेगा तो क्या करने का है? या तो खाएगा बंदा और या थूकेगा। अगर खा लिया तो नमाज में खाना नाजायज है। इस वजह से वो कुल्ली करने का फलसफा है। अब उसमें चाय तुमने पिया है तो कुछ नहीं फंसा है, उसमें आपको करने की कोई जरूरत नहीं है कुल्ली। जबान मुसलमान की कुछ चाय पीने से नापाक नहीं। अगर वो चीज ही पाक, वो चीज ही नापाक है तब नापाक होती, वो चीज पाक है तो कोई नापाक नहीं होती। लिहाजा खाना खाते वक्त जो मना किया गया है उसकी वजह यह है। सलाम का जवाब भी खाना खाते वक्त मना है कि सलाम का जवाब भी नहीं दे वो, क्योंकि अगर वो मुंह में लुकमा है और अजान देने का जवाब दिया तो कहीं ऐसा ना हो कि दोनों जो नलियां होती हैं उसमें कहीं एक दूसरे को डिस्टर्ब कर दें। कभी कभी होता ना कि सांस वाली नली में अगर एक कतरा भी चीज चली गई तो फौरन हमको सितनी और खांसी आने लगती है। हमारी रियायत से अल्लाह के रसूल आदम फरमाए कि खाना खाते वक्त आपको जवाब नहीं देना है। कोशिश कर रहे जवाब पूरा हो जाए। एक साहब ने सवाल किया है कि गैर मुकल्लिदीन के यहाँ लड़की देना जायज है या ना जायज? टिपिकल सवाल है और सेंसिटिव सवाल है, समझ लें। ये मैं अपनी तरफ से नकल नहीं कर रहा हूँ। गैर मुकल्लिदीन के यहाँ लड़की देना जायज है। हमारा गैर मुकल्लिदीन से जो इख्तलाफ है वो अकीदे का नहीं है। गैर मुकल्लिद समझते हैं अहदी हजरात। हमारा उनसे इख्तलाफ फिकही है। फिकी इख्तलाफ जैसे इमाम शाफई से है हम आपका, वैसे ही गैर मुकल्लिद से भी है। फतावा दारुल उलूम, फतावा दारुल उलूम जिल्द नंबर 7 सफा नंबर 227 पर यह मसला लिखा हुआ है कि गैर मुकल्लिद के यहाँ शादी कर सकते हैं। ठीक है। हाँ, एक साहब ने पूछा अगर एक प्लॉट लिया है और अब उसकी कीमत बढ़ गई है तो ज़कात किस पर अदा करना, पुराने वाले रेट पर या नए वाले रेट पर? कितने होशियार लोग हैं माशाल्लाह। जिस वक्त ज़कात अदा कर रहे हैं उस वक्त उसका रेट निकाला जाएगा कि रेट क्या है, उस पर ज़कात अदा करनी है। अब अगर ज़कात से बचना चाहते हैं तो दुआ ये करना अल्लाह प्लॉट का रेट नहीं बढ़ना, तभी तो बच पाएंगे, वरना कैसे बच पाएंगे। और दुआ क्या करते हैं? बढ़ते हैं।
अगर उधर बढ़ता तो इधर भी बढ़ता। लिहाजा जिस वक्त ज़कात अदा की जा रही है उस वक्त प्लॉट का रेट मालूम करके उसके ऊपर ज़कात दी जाएगी। मौलाना साहब एक हदीस पढ़ी, उसका मतलब नहीं समझा। हदीस के अल्फाज लिखे हैं, इन्नमल इज़्नु लिअज्ल रुया। ये 20 से टुकड़ा है, मैं भी बहुत टापा इसको, वो तो सवाल करके किनारे हो गया है? हमारी नींद आराम हो जाती। ये हदीस जहां पर नकल है ये गालिबन बुखारी की रिवायत है, 20 का एक टुकड़ा है। अल्लाह के रसूल तआला फरमाते हैं कि हमने जो तुमसे कहा कि घर में जाने के वक्त इजाजत मांगो ताकि तुम उसको गलत हालत में न देख पाओ। माँ भी हो सकती है जो घर में है, बहन भी हो सकती है, अपने घर में भी जो है वो आप धड़ से घुस नहीं जाएं, बल्कि आपने फरमाया एक दूसरी जगह पे क्या तुम पसंद करते हो कि तुम इन लोगों को इस हालत में देखो। ये उसका मतलब ये है कि इजाजत दी जाती है ताकि देखा नहीं जाए, ठीक है। ये उस हदीस का मतलब है, अगर वही है तो ठीक है, अगर नहीं है तो अल्लाह माफ करे। एक साहब ने सवाल किया है, कोई मुताला कर रहे हैं कहीं से, ये भी बहुत टिपिकल सवाल था कि रोने वाले फलसफी और हंसने वाले फलसफी कहाँ के लोग हैं। ये दो ग्रुप है, एक रोने वाला फलसफी एक हंसने वाला फलसफी। उन्होंने पूछा है वो कहीं बीच में जुमला आया होगा किताब में तो वो समझ नहीं पाए हैं। ये क्या है, ये यूनान में दो फलसफी ग्रुप पैदा हुआ था, बहुत पुरानी बात है। एक का नाम रोने वाले फलसफी और एक का नाम हंसने वाले फलसफी। वो रोने वाले फलसफी क्यों थे, उनका फलसफा ये था कि हम दुनिया में आए हैं लिहाजा बहुत बड़ा गुनाह हुआ है, पूरी जिंदगी गम में गुजारे, लिहाजा उनका नाम ही पड़ गया रोने वाले। दूसरा गिरोह उनके जवाब में था, उन्होंने कहा देखो यहाँ आए बाबू मौज करो, मौज करने के लिए पैदा हुए, लिहाजा उनका नाम हंसने वाला फलसफी पड़ गया। ये वो दो गिरोह है जो यूनान के रहे के गिरोह है, इस वक्त इनका वजूद नहीं है, सभी रो रहे हैं। पूछा गया है मौलाना साहब जो काफिर के बच्चे हैं मर जाने के बाद वो कहाँ होंगे, यानी जन्नत में होंगे या दोजख में होंगे। इसका दो जवाब है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे जो इब्राहिम जिनका नाम था उनका इंतकाल हुआ। एक दिन अल्लाह के रसूल ने ख्वाब में देखा कि इब्राहिम बैठे हुए है और बहुत बच्चे सामने उनके है। साहबा ने पूछा अल्लाह के रसूल वो इब्राहिम तो आपके बच्चे साहबजादे हैं, वो जो बच्चे बैठे हुए वो कौन लोग हैं। आपने फरमाया वो मुशरिक के बच्चे थे, वो जन्नत में हैं। लिहाजा इससे ये मालूम हुआ कि मुशरिक के बच्चे भी जन्नत में होंगे। क्यों, क्योंकि उनका इंतकाल इस हाल में। बच्चे से मुराद क्या है, बालिग होने से पहले कि सारे लोग क्या हैं, बच्चे हैं। बालिग होने के बाद सारे लोग क्या हैं, मर्द हैं। एक हदीस ये है, एक मरतबा आपने मुस्लिम शरीफ की यह रवायत इसलिए नकल कर रहा हूँ कि अगर यह हदीस कभी किसी के पास आ जाए तो आप कंफ्यूज नहीं हो। शुरू में अल्लाह के रसूल से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल ये बताए कि काफिर के बच्चे लोग जो मर जा रहे हैं वो कहाँ जाएंगे। हुजूर ने फरमाया अल्लाह जाने, हुजूर ने फरमाया अल्लाह जाने। मतलब क्या, पहली मरतबा जब सवाल किया गया तो अल्लाह के रसूल को ये जवाब अल्लाह ने नहीं बताया था, लिहाजा हुजूर ने फरमाया अल्लाह जाने। जब अल्लाह ने बता दिया तो हुजूर ने भी हमको क्या कर दिया, बता दिया। तो दोनों में कोई इख्तलाफ नहीं है। पहला जो बताया आपने वो पहले की बात है, जो दूसरा बताया वो बताने की बात है, ताकि हदीस आपके सामने आए तो आप कंफ्यूज नहीं हो। देखो भाई 45 मिनट हो गए, 2 मिनट और बाकी हैं। आप कहेंगे तो सबका जवाब देंगे, वरना जहां कहेंगे वहां फुल स्टॉप। एक आदमी का हकीका नहीं हुआ है, अब क्या करें। पुराने लोग हकीका कहां करते थे, अल्लाह के रसूल का भी हकीका नहीं हुआ है, अल्लाह के रसूल का भी हकीका नहीं हुआ है। अब इसको समझ लें, पहली बात हकीका वाजिब नहीं, हकीका वाजिब नहीं है। एक आदमी अगर हकीका करना चाहता है तो वो अपना हकीका किसी भी उम्र में कर सकता है। अगर उसको ये मालूम हो जाए कि मैं फला दिन पैदा हुआ हूँ, मतलब जुमा को पैदा हुआ है, तो वो कोशिश करके जुमेरात जब भी वह अकीका करे जुमेरात को करे। कब करे, जुमेरात को। क्यों जुमेरात को करे, हर जुमेरात के दिन उसकी जिंदगी का सातवां दिन है। नहीं समझे बात, एक आदमी जुमा को पैदा हुआ, अगले जुमेरात को सातवां दिन, फिर अगले जुमेरात से अगले जुमेरात को सातवां दिन,
तो हर एक दिन पहले जब वो करता रहेगा तो सातवां दिन और उन्होंने फरमाया कि अकीका सातवें दिन करो, ज्यादा वहां से बाल लोगों ने ऐसा फतवा दे दिया। हदीस नहीं है, हदीस नहीं है। बाद रवायत में मालूम होता है कि रवायत दही पे हुदूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्र के 50वें साल में अपना अकीका किया। हदीस दईफ है, हदीस दईफ है, लिहाजा अकीका क्योंकि वाजिब नहीं है, अगर कोई करना चाहता है तो कर सकता है, अगर वो सातवें दिन का लिहाज रखेगा तो ये कयासी मसला है, ऐसा किया जा सकता है। एक साल सवाल किया, अगर बच्चा वक्त से पहले हुआ, पैदा हुआ और सांस लिया फिर मर गया, अगर बच्चे ने सांस ले ली, चाहे वो एक सेकंड के लिए सांस ली, अब उसके साथ आप मामला करेंगे जैसे आम आदमी के साथ मामला करते हैं, नहलाएंगे, कफनाएंगे, नमाज जनाजा पढ़ेंगे और उसका नाम भी रखेंगे। अगर एक बच्चा पैदा हुआ और पैदा होने के बाद, मतलब मरा ही पैदा हुआ, ऐसी शक्ल में उसको नहलाएंगे, कफन के बजाय कपड़े में लपेट देंगे, नमाज जनाजा पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, नाम उसका रख देंगे। क्या करेंगे? नाम रख देंगे। एक साहब ने सवाल किया है कि क्या यूसुफ अलैहिस्सलाम की शादी ज़ुलैखा से हुई? अगर हुई तो एक बदकिरदार की शादी नबी से होना कैसा है, ये कैसे हो सकता है? ये जो हमारे इमाम साहब लोग हैं, अल्लाहुम्मा अलशा निकाम पढ़ते ना, अल्लाहुम्मा बल्लिग बैनहुमा कमा अल्लफ्ता ज़ुलैखा व यूसुफ, तुम्हें तनख्वाह कम देते इसलिए वैसा वो नहीं इमाम है, तनख्वाह ज्यादा दोगे अच्छा आदमी रहेगा। कोरे कोरे आदमी को इमाम रखे है, कोरी कोरी बातें बताता है, एकदम गलत रवायत है। हमारे पास कोई सही रवायत नहीं है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की शादी ज़ुलैखा से हुई है। नंबर वन, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अंबिया की बीवियां कभी भी बदकिरदार नहीं होती, अल्लाह कभी भी अपने नबी को बदकिरदार बीवी नहीं देता। जब हजरत आयशा पे इल्जाम लगा, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से हुज़ूर ने पूछा आपकी क्या राय है, हजरत आयशा के बारे में पूछा कि आपकी क्या राय है, ऐसा लोग रूमर फैला रहे हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरी बात ये समझ में नहीं आती, आयशा से बारे में आपने खुद हमको बताया कि शादी का इशारा हमारे रब ने किया कि तुम अबू बकर की बेटी से शादी करो, अल्लाह को इस दुनिया में कौन सी लड़की नहीं मिली, ऐसी लड़की मिलनी थी जो बाद में बदकिरदार होनी थी, ये अपने कंप्यूटर में नहीं आता। बात समझे मेरी, जो कहना चाह रहा हूँ, हजरत अल्लाह अगर इशारा किया है, रवायत है, सही रवायत है कि आयशा से शादी परवरदिगार आलम की जानिब से अल्लाह के रसूल को ख्वाब में बताया गया, तस्वीर तक दिखलाई गई, तो उनका कहना यह है कि अगर आगे चलकर ये बदकिरदार होनी थी तो अल्लाह को दूसरी लड़की नहीं मिली, एक लड़की मिली आपके अकाउंट में डालने के लिए, ज्यादा ये अपनी खोपड़ी में बातें हैं। इसलिए ये बात तय जान लें कि नबी की जो बीवियां होती हैं वो बदकिरदार बदअकीदा हो सकती हैं, कोई करप्शन में मुलविस हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि इस्मत परोश हो, ये मुमकिन। इसी तरह किसी भी नबी की वालिदा भी इस्मत परोश या इस्मत के सिलसिले में उंगली नहीं रखी जा सकती। परवरदिगार आलम अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि हम जितने अंबिया पैदा होते हैं हमारी माओं की इस्मत की हिफाजत परवरदिगार आलम करवाते हैं। लिहाजा ये जो चक्कर चला रखा है, अल्लाहुम्मा अलिफ बैनहुमा, कि अल्लाह उल्फत पैदा करे जैसा ज़ुलैखा और यूसुफ में कर रहा है, वो इमाम साहब जाहिल है, उनको कुछ पता नहीं है। बनी इसराइल की रवायत नकल करते वक्त वैसे भी हमको एहतियात बरतनी चाहिए। एक सवाल और किया गया है, टिपिकल सवाल है, इसका जवाब अभी मिल नहीं पाया, एक जवाब मिला वो लेकर लिखा है कि मूसा अलैहिस्सलाम को अगर हुकूमत ही अल्लाह को मखसूस थी तो मिस्र में जब मिस्र को क्रॉस करने लगे तो जब फिरौन डूब गया तो मूसा अलैहिस्सलाम को आगे जाने के बजाय पीछे पलटकर मिस्र पर हुकूमत करनी थी, आगे क्यों गए? नहीं समझे बात, फिर से समझ लो। मूसा अलैहिस्सलाम का फिरौन ने पीछा किया, ठीक, अल्लाह ने कहा फिलिस्तीन की तरफ जाओ और वहां पर हुकूमत कायम करो। जब ये डूब गया फिरौन तो मूसा को रिवर्स गियर लगा करके कहां आ जाना चाहिए था?
मिस्र में, क्योंकि पूरी फौज और फिरौन दोनों क्या हो गए, नेस्त नाबूद हो गए। ज्यादा बेहतरीन मौका था, वापस आ जाना चाहिए था। इसका जवाब मैं तलाश कर रहा हूँ। एक जवाब मेरे दिमाग में आया, वो बता रहा हूँ। जब नबी हिजरत की नियत कर लेता है तो बैक गियर नहीं लगा सकता। जब हिजरत की नियत कर ली गई तो अब बैक गियर नहीं लग सकता। इस बुनियाद पर मूसा अलैहिस्सलाम पलट करके मिस्र नहीं जा सकते थे। अल्लाह के रसूल के साथ भी यही हुआ। जब मक्के फतह हुआ तो अंसारियों को, अंसार जो मदीना के लोग थे, उनको डाउट हुआ कि अल्लाह के रसूल अपने गांव आ गए हैं और हुजूर ने फरमाया भी है मक्के से मुझे बड़ी मोहब्बत है, लिहाजा अब हम ना छोड़ देते और हम लोग चले जाएंगे, हुजूर मक्के रुक जाएंगे। इन्होंने अपना डाउट अल्लाह के रसूल के सामने पेश किया। अल्लाह के रसूल, ऐसा लगता है कि मक्के से आपको बहुत मोहब्बत है और आपने ये बात फरमाई दी है, अब शाम से दी है कि आप हमको छोड़ देंगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि याद रखो, हिजरत करने के बाद अब वो फिर हमारा वतन नहीं हो सकता, हम बैक गियर नहीं लगा सकते। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। हम इस सवाल को अभी और भी जवाब देने की कोशिश करेंगे। एक सामने एक दो बच्चा इसको दे देते हैं, थोड़ा देर लेट हो रहे हैं, भूख तो हमें लगी, आप लोग तो खाना खा गए हैं। मौलाना बुद्ध के प्रोग्राम में आपने कहा कि इस्लाम गलबा और इख्तदार चाहता है, जबकि मक्की जिंदगी में हुजूर को एक बार उतबा ने इख्तदार की पेशकश की, आपने ठुकरा दिया, तो गलबा क्यों नहीं लिया? नहीं समझे बात। जो लोग प्रोग्राम सिलसिले से, एक मरतबा उतबा ने आकर के हुजूर से कहा, अल्लाह के रसूल आप अपने मिशन से बाहर आ जाएं, अगर आप किसी हसीन लड़के से शादी करना चाहते हैं आप नाम बोलो, हम करवा देंगे। नंबर एक, अगर पैसे की वजह से सारा चक्कर चला रखा है, हम आपके कदमों में दौलत डाल देते हैं, अगर आपको इख्तदार चाहिए, हुकूमत चाहिए, तो हम आपको अपना सरदार मानने के लिए तैयार हैं। अगर उसका सवाल यह है कि अगर इख्तदार इस्लाम का मकसद था तो हुजूर को उतबा की पेशकश कबूल कर लेना चाहिए थी। बात समझ आ रहे? जवाब सुन लीजिए। उतबा ने बतौरे रिश्वत ये बात कही है, रिश्वत दे रहा ना, किस चीज की रिश्वत? आप अपने मिशन से बाद आ जाए, ये कैसे मुमकिन है कि मिशन को छोड़ दे और हुकूमत कायम कर दे? लिहाजा इस वजह से इख्तदार मकसूद होते हुए भी अल्लाह के रसूल ने उतबा की पेशकश को कबूल नहीं किया, क्योंकि वो बतौरे रिश्वत थी और मिशन से बाद आने पर रिश्वत थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने चचा जान से, चचा जान मैं अपने मिशन से बाद नहीं आ सकता, या तो मैं इस राह में खत्म हो जाऊं या मैं अपना असल मकसद हासिल कर लूं, मैं अपने मिशन को छोड़ नहीं सकता। लिहाजा ये जो क्रॉस क्वेश्चन किया गया है ये उसका जवाब है। लेकिन इस किस्म के सवाल बताते हैं कि लोग गौर से सुनते हैं बातें, अच्छी बात। एक सवाल किया गया है, ये आखिरी सवाल है, डरो नहीं है, आज लंबा हो गया, माफ करना यार, तुम्हें माफ करने के लिए मैं तो माफी मांग ही लेता हूँ। लिखा है हुजूर को नूर से बनाया गया और पूरी कायनात पहले अल्लाह ने आपका नूर बनाया। इस सवाल का जवाब जिंदगी रही तो तफसील से हम अगले जुमा को देंगे, क्योंकि अगर हम इसको अभी छेड़ेंगे इट विल टेक 15 मिनट। नंबर दो, आदम ने जब हुजूर का वास्ता दिया तब अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल की, सवालिया निशान है। इस रवायत पर सख्त इख्तलाफ है। जो हमारे असल मुहक्किकीन है वो इस रवायत को नकल नहीं करते। जो आप लोगों ने सुना होगा कि अर्श के पाए पे लिखा देखा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह है, लिहाजा उनके वास्ते से दुआ मांगी, लिहाजा अल्लाह ने कबूल कर लिया, इस रवायत में सख्त इख्तलाफ है। अगले जुमा में इसके बारे में हम पूरी बात करेंगे कि इस रवायत की हैसियत मुहद्दिसीन के नजदीक क्या है। अगर मैं भूल भी गया तो कोई आदि मैसेज एक दिन पहले कर देना, मौलाना जवाब देने का है। हुजूर का वास्ता देकर दुआ मांग सकते हैं या नहीं, मैंने आपको एक दिन बताया था कि अगर एक आदमी ये कहता है कि अल्लाह हुजूर के तुफैल में, सदके में, वास्ते में मेरी दुआ कबूल कर ले, और उसकी नीयत ये है कि मैं अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता हूँ और ये अल्लाह के रसूल अल्लाह के बड़े महबूब है, अगर इस नीयत से वास्ता, वसीला, तुफैल कोई भी लफ्ज इस्तेमाल करता है, सबके नजदीक जायजे, कोई इसमें इख्तलाफ नहीं है। यहाँ पर जाते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसीला नहीं है, वसीला है मोहब्बत रसूल अकरम
मोहब्बत रसूल अकरम अमल है और अमल का वसीला सबके नजदीक जायज है, लिहाजा मोहब्बत का इस तरीके से वसीले से दुआ की जा सकती है। लिखा है कि मस्जिद में दाखिल होने की दुआ और उसका तर्जमा। मस्जिद में जब दाखिल होते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी असलुका मिन फजलिक अल्लाह दरूद शरीफ भी पढ़ते हैं, व रहमतिक अलग अलग दुआएं हैं, अल्लाहुम्मा फ्तहली सॉरी देखो मौलाना साहब अल्लाहुम्मा फ्तहली बोला करो यार, जरूरी थोड़े है सारी बात सही बोले। अल्लाहुम्मा फ्तहली अबवाब रहमतिक अल्लाह रहमत के दरवाजे को खोल दे, ये दुआ पढ़ते हैं, इसका तर्जुमा ये है। आगे लिखा है कि ये आयत नहीं है, हदीस है। घर में लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं? घर में लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं है, रहमत के तौर पर अगर ये आदमी दुआ लगाता है लगा सकता है, कोई मसला नहीं है। खुदाना नहीं, आयतों को कभी दीवार पे नहीं खुदाना। क्यों? जब वो दीवार गिरेगी तो आयतों का क्या होगा? ये जो मस्जिद में खुदा देते हैं, अब मस्जिद जब शहीद होगी नतीजा क्या निकलेगा? नतीजा निकलेगा इन आयतों को तोड़ना पड़ेगा, और तोड़ने के बाद वो नीचे आएंगी, वो पैरों के नीचे पड़ेंगी, एक बहुत बड़ा मसला है। लिहाजा कभी भी मस्जिद में अगर लगाना है तो आप फ्रेम में लगी हुई आयतें लगा दें, एक बरकत के तौर पर, जरूरत उसकी भी नहीं है। लेकिन खुदाना ये बहुत बड़ा मसला है, जब मस्जिद शहीद होगी तो बहुत बड़ा टेंशन है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कहने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, माज़रत के साथ।